आइए रहीमदास का एक दोहा का पाठ करते हैं, उसको श्रवण करते हैं, समझते हैं। खैर खून खांसी खुशी, बैर प्रीत मदपान, रहीमन दाबे ना दबे, जानत सकल जहान। खैर खून खांसी खुशी, वैर प्रीत मदपान, रहीमन दाबे ना दबे, जानत सकल जहान। अर्थात कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन्हें दबाने से वे और अधिक बढ़ जाती हैं। रहीमदास के इस दोहे में बताया गया है कि खैर का पेड़, खून, खांसी, खुशी, वैर, प्रेम, नशा और पान, इन्हें दबाने की कोशिश करने पर ये और अधिक प्रबल हो जाते हैं। यह दोहा कुछ प्राकृतिक प्रवृत्तियों और भावनाओं के बारे में गहन समझ प्रदान करता है। दरअसल यदि आप रहीमदास के इन दोहों को समझिएगा तो आपको निश्चित जीवन में समझने को मिलेगा।